राम राम गाइस, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि जंगल कैसा होता है, कितना खूबसूरत होता है। तो चलिए एक्सप्लोर करते हैं आज मेरे गांव के जंगल को। तो चलिए, ये सड़क निकली है यहाँ पे, अभी नई नई सड़क बनाई है पर इतनी अच्छी नहीं है, बेकार जैसी सड़क है। गाड़ियाँ तो छोड़ ही दो, यहाँ पैदल भी चला नहीं जा सकता। देखिए कितना सुंदर होता है जंगल। अभी हम और डीप जंगल में जाएंगे। और ऐसे ब्लॉग के लिए मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरी वीडियो चेक करें जाके। मेरी प्रोफाइल में मेरी लॉन्ग वीडियो चेक करें और उन पे अपना प्यार दिखाएं। आपका मैं अपना साई शर्मा फ्रॉम हिमाचल प्रदेश।